सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों यहाँ पे है मेरे पास में सैमसंग की तरफ से लॉन्च लेटेस्ट ब्रांड न्यू गैलेक्सी S21 अल्ट्रा स्मार्टफोन और यहाँ पे दोस्तों है साथ में ये ब्रांड न्यू गैलेक्सी बड्स प्रो। आज दोस्तों हम इस वीडियो को आगे देखते रहिए और मैं आपसे बात करता हूँ इसी फोन और इन्हीं बड्स के बारे में। वैसे फोन मेरे पास में दो है, कुछ स्पेशल होने वाला है, कुछ मजा आएगा। आप वीडियो को जल्दी कभी लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उम्मीद है वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरुजी। चलिए शुरू करते हैं। सैमसंग गैलेक्सी S21 अल्ट्रा 5G। दोस्तों ये है हमारे पास में ब्रांड न्यू सैमसंग का एक नया बीस्ट इसी ब्रांड न्यू बॉक्स स्टाइलिंग में, जहां पर दोस्तों साइड में है सैमसंग की ब्रांडिंग और ये काफी स्लीक हो गया है अभी। और यहाँ पे दोस्तों एक साइड में है गैलेक्सी की ब्रांडिंग, पीछे है कुछ डिटेल्स जहां पे दोस्तों खैर इसकी प्राइस भी ज्यादा लिखी है, लेकिन आपको बताऊंगा वीडियो में आगे इसकी रियल प्राइस क्या है। वैसे मैं करता हूँ यहाँ पे जल्दी से इसी की दोनों सील्स ब्रेक और आप कर दो हमेशा की तरह वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब एक बहुत ही खास सरप्राइज के लिए। तो खैर लिड को साइड करते ही हमारे पास में है ये ब्रांड न्यू S21 अल्ट्रा स्मार्टफोन अपने इसी ब्रांड न्यू फैंटम ब्लैक कलर में। साथ में दोस्तों यहाँ पे ये है एक सैमसंग ब्रांडिंग वाला ये बॉक्स, जहाँ पे पीछे है सिम ट्रे टूल और अंदर है ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन और फिर है एक USB-C केबल, जहाँ पे सैमसंग ने एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए बॉक्स से चार्जर को रिमूव कर दिया है। यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करते हैं फोन की प्रोटेक्शन को रिमूव करते हुए फर्स्ट लुक की, तो खैर ये दोस्तों जो फैंटम ब्लैक कलर है, मतलब ये डेफिनेटली बहुत सही लग रहा है और काफी प्रीमियम भी है। खैर अभी दोस्तों इसे बूट करते हैं और खैर जब तक ये रेडी हो रहा है हम देखते हैं इन्हीं ब्रांड न्यू गैलेक्सी बड्स प्रो को। तो यहाँ पे दोस्तों सामने झलक है इन्हीं के नए ब्रांड न्यू डिजाइन की और पीछे है यहाँ पे कुछ मेन डिटेल्स, जहाँ पे बताया गया है 2-वे स्पीकर्स, ANC, 5 to 18 आवर्स बैटरी और IPX7 रेटिंग के बारे में। बॉक्स को दोस्तों ओपन करने पे अंदर है हमारे पास में ये एक सेक्शन, जहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंटेशन, फिर है एक USB-A to C केबल, साथ में कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स और फाइनली है इसी ब्लैक कलर में ये ऑल न्यू गैलेक्सी बड्स प्रो, जहाँ पे दोस्तों है साउंड बाय AKG और ये आते हैं एक इसी ब्रांड न्यू डिजाइन के साथ में। केस में दोस्तों पीछे यहाँ पे हमारे पास में USB-C पोर्ट है और साथ में वायरलेस चार्जिंग भी सपोर्टेड है और मतलब एकदम जो डिजाइन है वो काफी नया और काफी यूनिक है और साथ में जो फीचर्स दोस्तों हैं वो भी डेफिनेटली काफी नए और एकदम क्रेजी हैं। खैर इनके बारे में मैं आपको बताऊंगा वीडियो में आगे बढ़ते हुए। खैर यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करते हैं गैलेक्सी S21 अल्ट्रा के बारे में और यहाँ पे दोस्तों देखते हैं इसी की डिटेल्स और कुछ और फिजिकल और व्यू। तो यहाँ पे राइट साइड में है ये साइड की और इसी के ऊपर है वॉल्यूम रॉकर, ऊपर की साइड में है 2 माइक्रोफोन्स, लेफ्ट एकदम नीट एंड क्लीन है और नीचे है ये एक ड्यूअल सिम ट्रे, USB-C पोर्ट, प्राइमरी माइक्रोफोन और स्पीकर ग्रिल, जहां पर दोस्तों खैर स्टीरियो स्पीकर्स भी अवेलेबल हैं। पीछे है यहाँ पर दोस्तों बहुत ही सही एकदम नया और एकदम काफी यूनिक डिजाइन इसी ब्लैक मैट फिनिश में, जहां पे ये कलर का नाम है फैंटम ब्लैक और यहाँ पे दोस्तों है गोरिल्ला ग्लास विक्टर्स की प्रोटेक्शन और बहुत ही प्रीमियम फिनिश है। और यहाँ पे दोस्तों एक ब्रांड न्यू कैमरा सिस्टम है और ये फ्रेम पे भी बहुत ही यूनिक तरीके से जुड़ा हुआ है, तो मतलब बहुत ही प्रोफेशनल लगता है। यहाँ पे हमारे पास में है एक ब्रांड न्यू 108 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा, फिर दोस्तों है 12 मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा विद ऑटो फोकस, साथ में है 10 मेगापिक्सल्स का कैमरा 3x ऑप्टिकल जूम के साथ और फिर एक और कैमरा है 10 मेगापिक्सल्स का जहां पे है 10x पेरिस्कोप जूम और यहां पे दोस्तों फिर साथ में है लेजर ऑटो फोकस सिस्टम और फिर है LED फ्लैश। एकदम सीरियस कैमरा हार्डवेयर है और यहां पे दोस्तों नीचे है काफी सटल सी ये सैमसंग की ब्रांडिंग। अगर दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे डिस्प्ले की, तो ये आता है 6.8 इंचेस के डायनामिक एमोलेड 2x डिस्प्ले के साथ में, जहां पे दोस्तों ये है इन्फिनिटी ओ स्टाइलिंग में। और यहाँ पर दोस्तों मजे की बात कि हमारे पास में है 120 हर्ट्ज अडैप्टिव रिफ्रेश रेट, साथ में रेजोल्यूशन है WQHD+ और मतलब काफी दोस्तों ये प्रीमियम डिस्प्ले होने वाला है, जहाँ पे हमारे पास में आई कंफर्ट शील्ड भी अवेलेबल है। और यहाँ पे दोस्तों ये आता है गोरिल्ला ग्लास विक्टर्स की प्रोटेक्शन के साथ में, जहाँ पे स्क्रीन के नीचे है अल्ट्रासोनिक फिंगरप्रिंट स्कैनर और यहाँ पे इसी इन्फिनिटी ओ डिजाइन में है हमारे पास में एक 40 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। दोस्तों जो डिस्प्ले है ना 6.8 इंचेस का
डायनामिक एमोलेड 2x, ये मतलब बहुत ज़्यादा कमाल का है। और इनफैक्ट ये जो दोस्तों पीक ब्राइटनेस लेके आता है अपने साथ में वो है 1500 निट्स की। तो यार डेफिनेटली बहुत ही क्रेजी डिस्प्ले होने वाला है फिलहाल दोस्तों। लेकिन खैर एक और मजे की बात कि यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं सामने UI वो काफ़ी एकदम नया रिफाइंड एकदम फ्रेश लुक के साथ में आता है, जो कि है दोस्तों फिलहाल One UI 3.1 जो कि एंड्रॉइड 11 पे बेस्ड है। और यहाँ पर दोस्तों इस फोन में ताकत लगती है Exynos 2100 प्रोसेसर की, जो कि एकदम एक नया ब्रांड न्यू प्रोसेसर है 5 नैनोमीटर पे बेस्ड। और यहाँ पे दोस्तों जो परफॉर्मेंस है वो डेफिनेटली एकदम क्रेजी फास्ट और काफ़ी एफिशिएंट होने वाली है, जहाँ पे साथ में दोस्तों 12 GB रैम और 56 GB की स्टोरेज। यहाँ पे दोस्तों हमारे पास में जो बैटरी है इसमें वो है 5000 mAh की, जहाँ पे हमें वायर्ड चार्जिंग, फास्ट वायर्ड चार्जिंग, फास्ट वायरलेस चार्जिंग, वायरलेस पावर शेयरिंग, मतलब सभी तरह के सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। इनफैक्ट दोस्तों यहाँ पे इसी Galaxy S21 Ultra में हमें S Pen का सपोर्ट भी मिलता है, तो यार ये एक बहुत ही अच्छी बात है। और ऐसे में आप इस फोन को एक ट्रू प्रो टूल की तरह यूज कर सकते हैं। अगर दोस्तों से बात करता हूँ यहाँ पे अगर मैं कैमरा UI की ना, तो मतलब ऑप्शंस बहुत सारे हमको दे दिए हैं सैमसंग ने, और आप अलग अलग दोस्तों तरीके से अलग अलग स्टाइल्स में फोटोज को जो है वो क्लिक कर सकते हैं, जहाँ पे एक ब्रांड न्यू डायरेक्टर्स व्यू हमको मिलता है। तो यार ये एक बहुत ही अच्छी बात है। और यहाँ पे दोस्तों खैर ये जो आप कैमरा सैंपल्स देख रहे हैं फिलहाल जो मैंने क्लिक किए इसी फोन के फ्रंट और रियर कैमरा से, तो आई मीन दोस्तों आप सुपर वाइड से सुपर जूम, मतलब आप सभी दोस्तों अलग अलग फोकल लेंस पे बहुत ही कमाल फोटोज ले सकते हैं। और यहाँ पे जो कैमरा परफॉर्मेंस है वो डेफिनेटली दोस्तों बहुत ही शानदार सी है। फिर चाहे मैं आपसे बात करूँ रियर कैमराज की या सेल्फीज की, या मतलब ऑल इन ऑल यहाँ पे दोस्तों जो कैमरा है वो डेफिनेटली सैमसंग ने सरप्राइज किया और बहुत ही अच्छी फोटोज हैं यहाँ पे इसी कैमरा से क्लिक की गई। बाकी अगर आप बताइए कि आपका क्या है कहना नीचे कमेंट करते हुए इन्हीं फोटोज के बारे में। यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करते हैं बायोमेट्रिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यहाँ पे हमारे पास में जो अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो बहुत ही फास्ट काम करता है। आई मीन बहुत आराम से आप फोन को सीधा अनलॉक कर पाएंगे अपने फिंगरप्रिंट से। और यहाँ पे जो फेस अनलॉक का सिस्टम है दोस्तों वो भी काफ़ी तेज है इसी S21 Ultra में। खैर यहाँ पे एक और जो दोस्तों मज़ा आने वाला है वो है कंटेंट कंजम्पशन का, जहाँ पे दोस्तों आप स्क्रीन पे जब वीडियोस देखते हैं ना तो बहुत ज़्यादा इमर्सिव एक्सपीरियंस है यहाँ पे, जहाँ पे बेजल्स मतलब समझ लो है ही नहीं। और हमको दोस्तों मिलता है एक बहुत ही कमाल का शानदार सा एक्सपीरियंस इसी फ़ोन में वीडियोस को देखने का इसी शानदार डिस्प्ले के साथ में। और इसी के साथ दोस्तों के पास बात करता हूँ खैर मैं एक बार ऑडियो प्लेबैक की। हाँ क्या बात है भैया, बहुत ही सही धुन है। और खैर दोस्तों ये है पूरी कहानी इसी फ़ोन की, जहाँ पे इंडिया में दोस्तों इस S21 Ultra की जो स्टार्टिंग प्राइस है वो है 1,05,999 रुपये। और यहाँ पे दोस्तों जो Galaxy Buds Pro है इन्हीं के साथ में काफ़ी सीमलेस पेयरिंग एक्सपीरियंस है। और इनफैक्ट ऑल इन ऑल अगर आप यूज़ करते हैं साथ में इन्हीं Buds Pro को, तो मतलब आपको बहुत ही शानदार सा एक्सपीरियंस मिलेगा। और खैर वैसे मैं आपके लिए एक सरप्राइज़ प्लान कर रहा हूँ, उसका इंतजार करना। तब तक के लिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दो, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो ये है दोस्तों पूरी कहानी इसी Galaxy S21 Ultra स्मार्टफोन की। और यार ये डेफिनेटली मतलब एक अल्ट्रा स्मार्टफोन है सैमसंग की तरफ से, जहां पे सभी फीचर्स को भरपूर जो है वो सैमसंग ने पैक कर दिया है इसी फोन में। काफी एक कंप्लीट पैकेज है यही Galaxy S21 Ultra। और स्पेशली यहाँ पे इसका जो फैंटम ब्लैक कलर है यार, ये दिखने में और ज्यादा प्रीमियम लगता है काफी दोस्तों। ये मतलब एक यूनिक डिजाइन है अपने आप में, काफी रिवोल्यूशनरी डिजाइन है। स्पेशली दोस्तों सबसे बात करता हूँ यहाँ पे इसी कैमरा लेआउट की, Galaxy Buds Pro ये भी अपने आप में काफी यूनिक है। और ऐसे में मैंने इनको जब ट्राई किया एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन उसमें जो मिलता है ना वो बहुत सही है। और ऐसे में जो फिट है वो बड़ी अच्छी है और काफी मतलब एकदम लाइट वेट, बहुत ही एक ऐसा प्रीमियम डिजाइन है, एस्थेटिकली काफी प्लीजिंग है। जब आप इनको पहनते हो तो ऐसा कुछ आपको फील नहीं होता है कि आपने कुछ एक ऐसे बड़ा सा कोई ईयरफोन पहना है। और वैसे मेरे पास में इधर भी दो और इधर भी दो, लेकिन मुझे लगा कि यार क्यों ना कुछ और बड़ा किया जाए। तो आप लोग दोस्तों मैं कुछ और स्पेशल प्लान कर रहा हूं जिसको आप देखेंगे बहुत ही जल्दी। फिलहाल के लिए आप अभी जल्दी से इस वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और वो जो सरप्राइज है वो बहुत बहुत जल्दी आने वाला है, फिर देखते हैं कि आपका क्या कहना है दोस्तों। बस फिलहाल वीडियो में इतना ही, देखने के लिए आपको धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सारा सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूं। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही।